our channel Cartoon Central. We have to send the alien to the moon. Beep Blap, I want to go home. Yes, he does want to go home. Okay, so we have to send him home. Yes, what else do you think? We're trying to send him, like, why is everyone falling upside up? Okay, time to put him in the rocket. Beep, blap, beep, blap. He will go into the rocket ship. Close it. Okay, so tomorrow we will send him to the moon. Goodbye, alien. Goodbye, goodbye. Goodbye. Okay, come to decorate. Okay, I'm almost done right here. Okay. Cut out the British, please, because I don't want Darko to know this. Please, and cut out Darko, please. Okay, I might not remember, but okay, I'll remember. I think this one goes here. Three, two, one. Assalamualaikum. Today I have Despicable Me Minion Bolding Kit. I love minions. Today I have two minions. दो येलो मिनियंस और एक वन पर्पल जिसके बहुत सॉफ्ट हेयर है एंड इट इंक्लूड्स 3 मिनियन मोल्ड्स packet of air dried clay for our 2 yellow minions and 1 purple minion and 1 blue for their clothes. Small and 4 large googly eyes, Google. Lab 3D scents, 6 paints, paintbrush, purple hair, stickers, 3 card stands, instructions. I'm so excited and I love minions. चलिए इसको खोलते हैं और देखते हैं क्या है इसके अंदर. वाओ, इसके अंदर तो बहुत सारे मोल्ड्स हैं. इसके अंदर हमारे पास है सबसे पहले फर्स्ट येलो मिनियन का, सेकेंड मिनियन का जिसकी 1 आई है, गूगली वाली आई. सो इसके अंदर सबसे पहले हमारा येलो मिनियन जो नंबर 1 है उसकी 1 आई है और नंबर 2 उसका हैंड इधर है. सो इस गिविंग अस थम्स अप. इसकी 2 आइज़ हैं जो गुगली गुगली आइज़ हमें इसके ऊपर लगानी है. इज़ अ येलो मिनियन. उसके बाद हमारे पास डो आ गई, ब्लू डो. फिर ये हमारी आइज़ स्टिकर्स हैं. उनके पास हमारी ये आइज़ जो गुगली गुगली से हमें इनकी आइज़ पे अभी लगानी है. फिर ये ओह माय गॉड, ये तो पर्पल मिनियन के बाल हैं इतने सॉफ्ट से.
उसके बाद फिर हमारे पास दोबारा येलो डोज दो आ गई हैं। उसके बाद हमारे पास पर्पल डो है, फिर हमारा पर्पल मिनियन। यहाँ पे हम इसके बाल लगाने हैं और यहाँ पे इसकी आइज़, और फिर उसके पास हमारे पास पेंट्स हैं, पूरे 8 पेंट्स, और उसका एक ब्रश है। सो हम इन चीज़ों को अभी लगाते हैं और फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका बैकग्राउंड निकालेंगे। और उसके बाद हम कोई सा भी मूड लेंगे और उसकी करेंगे एक्टिंग। उसको करेंगे हम इंस्ट्रक्शन से, हम देखते हैं। उसके ऊपर पहले हमने ब्लू डो लगानी है। हम इसकी ब्लू डो से कपड़ों में रखेंगे सबसे पहले। अब हम इसके ब्लू वाले येलो वाले मिनियन के कपड़े बनाएंगे। Minion is ready, and then they will try to make the purple minion. तो अभी ये मिनियंस रेडी हो रहा है और ये थम्स अप कर रहा है, मीन्स एवरीथिंग इज गोइंग गुड। ये इट्स गेटिंग सो मच फन। This is so soft and I kind of like it. मुझे बहुत पसंद आए इस छोटे छोटे मिनियंस। I'm getting ready. अभी इसकी यहाँ से मैं डो ठीक करती हूँ, फिर इसको मैं नीट करूँगी अभी। अभी इस मिनियन अभी रेडी नहीं हुआ और ये भी अभी रेडी नहीं हुआ। अब इसके थोड़ा सा टाइम लगेगा, फिर ये रेडी हो जाएंगे। अभी इसके मैं कपड़े ठीक करती हूँ, फिर मैं आगे इसका येलो वाला करूँगी पार्ट। और अभी इसके भी मैंने कपड़े ठीक कर लिए हैं। अब इसके बस नीटिंग्स एंडिंग्स की ठीक करनी है मैंने, फिर ठीक बन जाएगा ये। Almost ready. अभी इसका ये हो गया है। अब मैं इसको ज़रा थोड़ा सा नीट कर लूँ और फिर मैं आगे वाला स्टेप कर लूँ। ये डो बहुत सॉफ्ट है और इसको ज़्यादा सॉफ्ट करने के लिए इसको हमें हाथ में ऐसे मूव करना चाहिए, वरना ये हार्ड हो जाएगी बहुत जल्दी। इसके कपड़ों में बहुत मज़ा आता है करने में। इसको बहुत नीटली करना है, वरना ये खराब निकलेगा आगे से। अभी इसको सारा नीट करके जब मैं इसकी एंडिंग साफ करूँगी, इसको हमें बहुत नीट करना है, वरना ये ख़राब हो जाएगा।
और इसकी आप जो इसका टॉप जो इसकी नेक है उसको आपने नीट करना है, वरना उसकी जो पर्पल हम जब करेंगे तो वो बहुत बुरा लगेगा। ओके, अब मेरा येलो वाला पार्ट आ गया, तो इसके अंदर हम येलो करेंगे। फिर ये जब सूखेगा तो हम इसकी आईज बनाएंगे। तो अभी इसको मैं फिट करूँगी अंदर इसके साथ और फिर ये रेडी हो जाएगा। फिर इसको ड्राई करने के लिए हम रख देंगे। तो अभी जब ये ड्राई हो जाएगा तब हम दूसरे मिनियन पे करेंगे। पहले इसको ड्राई करने के लिए हम रख देंगे, फिर दूसरा मिनियन पे करेंगे। तो अब हम इस वाले मिनियन पे करेंगे। अब इस वाले मिनियन तो ये थोड़ा सा इवन मिनियन है, तो हम इसके बालों के लिए भी हम ऊपर लगाएंगे। और ये जब रेडी हो जाएगा तो अभी इसके मैंने बाल ठीक करने हैं, फिर हो जाएगा ये रेडी इसकी। और अभी ये जब रेडी हो रहा है तो अभी ये दूसरा मिनियन भी मैंने इसको ठीक कर लूँ मैं। तो अभी ये रेडी हो रहा है और इसको अभी हम सूखने के लिए दोनों को साइड पे रख देंगे और फिर हम ब्लू को रेडी करेंगे। ये मेरा ब्लू वाला मिनियन ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। और फिर उसके बाद मेरा पर्पल वाला अभी इसका थोड़ा सा ड्राई करने का वेट करना है मैंने। ये ऑलमोस्ट हो गया रेडी और अभी मैं ये बॉब पे हूँ और जब ये हो जाएगा तब मैं और कर लूँगी। और अभी इसका मैंने मिनियन की शक्ल बनानी है। अब इसकी जब ये सूख जाएगा तब हम इसकी आईज डालेंगे और फिर इनके ऊपर पेंट करेंगे, फिर ये कम्प्लीटली रेडी हो जाएंगे। इनको थोड़ा सा नीचे करना पड़ेगा क्योंकि अगर हम जब वो निकालेंगे तो वो डो पे स्टिक नहीं करेगी इतना वेल। अभी इसकी हमने एंडिंग्स भी नीट करनी है, फिर ये कम्प्लीटली हो जाएगा रेडी। तो अभी इनको हमें सूखने के लिए रखना है, फिर ये रेडी हो जाएंगे। ये अब हमारे मिनियंस रेडी हो गए हैं। अब पेंट का टाइम है। ये इसको ध्यान से पील करना है वरना ये सब कुछ टूट जाएगा। इसके जो अंदर है वो हमें बहुत ध्यान से पील करना पड़ेगा वरना ये टूट जाएगा। अब हम इसकी आईज पेंट करेंगे। ये तो बहुत मज़े का है, पेंट करते वक्त बहुत मज़ा आ रहा है मुझे। अब हम इसकी आईज की जो साइड पे हम ब्लैक कलर करेंगे और फिर हम इसके ऊपर स्टिकर्स लगाएंगे। ये
अब हम इसकी आईज लगाएंगे जो ब्लैक कलर की हैं। इसके पेंट सिल्वर पेंट के बिल्कुल साइड पे लगानी है। और जो मिनियन है हमारा फर्स्ट मिनियन उसकी 1 आई है, और जो दूसरा हमारा पर्पल मिनियन है उसकी 1 आई है, उसकी भी 1 आई है। और जो हमारा दूसरा मिनियन है उसकी 2 आईज हैं। अब इसकी दोनों आइज़ हमारी लग गई। अब है बारी स्टिकर्स की। ये